A very good morning to you all children. I welcome you all in this interesting session of the world of computers. Now children, you can see that computers are everywhere around us. Wherever we go, whatever field we go, in whatsoever offices we enter, everywhere computers are being used extensively. Now that means computers are a great help to us. Computers are of a great help to us. So in this chapter, we will be learning about computers, their eras and classification of computers. Children, you will be very shocked to know that the computer which you see nowadays is not the same as it was discovered. When it was discovered for the first time, it looked different. Slowly changes came into it. And about all these changes, we will be studying in this chapter, right? Now, what we will be studying, we will learn the various inventions in the field of computing. We will understand the technological changes that occurred in computer in terms of hardware and software, and different categories of computer. Now see this first picture here. There are in these pictures here, you can see some children talking. Now see the first children in green shirt. He's saying, "Do you know in the past a computer was such a big machine that it required space equal to room? Ek kamre ke barabar jagah chahiye thi for computer. We couldn't use computer for personal use." हम लोग अपने personal use के लिए computer use नहीं कर सकते थे. आजकल देखिए, film movie देखना है तो लोग computer पर देख लेते हैं, game खेलना होता है computer पर खेल लेते हैं, letter लिखना होता है, पहले ऐसा नहीं था. Now see the second boy, what he's saying. Then how this bulky machine converted into SIM card of the present generation. एक room के बराबर computer आज convert होकर एक SIM card में से भी छोटी चिप में बदल गया है. दैट इज अ ह्यूज ह्यूज चेंज. नाउ सी द फर्स्ट बॉय, दिस इज जस्ट बिकॉज ऑफ द एवर चेंजिंग टेक्नोलॉजिकल वर्ल्ड. एंड ही गोज ऑन टू से, वुड यू लाइक टू नो अबाउट द एराज ऑफ कंप्यूटर इवोल्यूशन. नाउ सो देर हैज बीन अ लॉट ऑफ चेंजेस विच हैज अकर्ड इन कंप्यूटर. You know what was the first or the initial computing devices, computers that we had? You will be shocked. It was our hand, it was our feet, it were the pebbles, kankad, patthar, jinse calculation kiya jata tha. Right? Okay. Now, I'll be reading this. Please listen very carefully. As we have seen that since the inception, computer has evolved a lot, especially in the couple of decades, right? बहुत सारे changes आए जब से computer invent हुआ, और सबसे ज़्यादा changes आए last couple of decades means 20-30 years में. The old adage, necessity is the mother of invention, holds true. ये एक बहुत पुरानी कहावत है कि necessity is the mother of invention. In Hindi, it is said as avashyakta avishkar ki janani. Means whenever we need something, then we invent something. Right? It holds true. Computer also because computers were invented as a result of man's search for accurate and reliable calculating device. Means ये जो कहावत है ये computer के लिए भी सही बैठती है, क्योंकि computer का invention जो हुआ था वो एक कैलकुलेटिंग डिवाइस के तौर पर हुआ था, राइट? एक कैलकुलेटिंग डिवाइस जो कि बहुत ही फास्ट कैलकुलेशन करे. द इवोल्यूशन ऑफ कंप्यूटर इज डिफाइंड इन टर्म्स ऑफ वेरियस एराज. और कंप्यूटर का इवोल्यूशन कई एराज में डिफाइन किया गया. एंड लेट्स हैव अ लुक एट दैट. नाउ द फर्स्ट वन इज द फर्स्ट एरा, विच इज़ द मैनुअल एरा. मैनुअल एरा मतलब जहाँ हम लोग सब काम खुद ही करते थे. Abacus was invented around 600 BC. What is BC?
this one here. What is this? BC means before Christ, means 600 years before the birth of Christ, right? तो आज से कितने साल हो गए ये? 2020 प्लस 600 यानी आज से 2620 साल पहले की बात है बच्चों. आपको जो एबेकस पढ़ाया जा रहा है ना, ये तब इन्वेंट हुआ था. ओके, एंड दैट वाज इन्वेंटेड बाय चाइनीज एंड इजिप्शियंस. नंबर ऑन एबेकस आर रिप्रेजेंटेड बाय पोजीशन ऑफ बीड्स ऑन आर रैक. ये जो नंबर्स होते हैं ये रिप्रेजेंट किए जाते हैं बीड्स, क्या कहते हैं, मोतियों से, प्लास्टिक की मोतियाँ या जो भी कह लीजिए. कैलकुलेशंस आर डन क्विकली बाय मूविंग दीज बीड्स ऑन द रैक. यानी फर्स्ट कंप्यूटर वर्ल्ड का कौन सा हो गया? एबेकस, राइट? तो इन रैक्स को अपनी जगह से मूव करा करके सारा कैलकुलेशन किया जाता था. इट इज़ कंसिडर्ड टू बी अ फर्स्ट कंप्यूटर एंड इज स्टिल बींग यूज इन ईस्टर्न कंट्रीज, राइट? इतना पुराना डिवाइस आज से करीब 2620 ईयर्स पहले जिसका इन्वेंशन हुआ. इसमें बीट्स के थ्रू कैलकुलेशन होता था और ये आप जानते हो आज भी कैलकुलेशन हो रहा है, बहुत जगह हो रहा है इसकी द्वारा, राइट? ओके, नाउ देयर आर टू टर्म्स हियर व्हिच मींस, फर्स्ट इज इवोल्यूशन व्हिच मींस ग्रोथ एंड द सेकंड टर्म इज डिजिटल व्हिच मींस डेटा प्रेजेंट इन फॉर्म ऑफ डिजिट्स. ओके, नाउ सी द एबेकस इज स्टिल इन यूज इन मैनी कंट्रीज लाइक चाइना, जापान एंड रशिया, राइट? इन इंडिया इट इज नॉट यूज बट वी लर्न इट बिकॉज इट्स अ वंडरफुल थिंग ना. हाउ कैन, हाउ इंटरेस्टिंग इट इज टू सी, टू कैलकुलेट थ्रू बीड्स, राइट? नाउ सी नेपियर बोन्स. नाउ द सेकेंड आई एम हियर चिल्ड्रन, we are here, right? Napier bones. Now another manual calculating device to speed up multiplication process was John Napier's bone or cardboard multiplication calculator developed by a Scottish man named John Napier. Now iske baad jo hai wo John Napier naam ka ek person tha jisne ek calculating device invent kari jo ki ek cardboard tha, right? Now, a complete set of Napier bones consists of rods, one for each digit 0 to 9 called bones, with numbers marked on them. It was designed in 17th century and they first appeared in print in 1614, that is 17th century. Okay, इसमें क्या होता था, पतली पतली rods होती थी जिनको bones, Napier's bone कहा जाता था, और हर rod पे, on each of these rods, there were some numbers which were marked on them. राइट, दे वर सम नंबर्स विच वर मार्क्ड ऑन देम, और इन्हीं की मदद से सारा कैलकुलेशन किया जाता था, राइट? ये 17th सेंचुरी में डिज़ाइन किए गए, और सबसे पहली बार जब इनके बारे में वर्ल्ड ने जाना वो था 1614, राइट? आफ्टर दैट केम द मैकेनिकल एरा, ठीक है? मैकेनिकल एरा आया, और इसमें सबसे पहला आया स्लाइड रूल. इन 1620 विलियम ऑटरेड इन्वेंटेड अनदर कैलकुलेटिंग डिवाइस नोन एज स्लाइड रूल. इन अ स्लाइड रूल टू मूवेबल स्केल्स विच हेल्प टू परफॉर्म लार्ज कैलकुलेशन ऑफ मल्टीप्लिकेशन एंड डिवीजन, राइट? इस स्लाइड रूल में क्या होता था, यहाँ पर देर वर टू स्केल्स, ये बना 1620 में बाय विलियम ऑटरेड, एंड देर वर टू मूवेबल स्केल्स थी और जिनसे मूव करा करके सारा कैलकुलेशन किया जाता था, राइट? ओके, नाउ वी आर हियर चिल्ड्रन. द स्लाइड रूल वॉज यूज फॉर लैंडिंग मैन ऑन द मून. इस स्लाइड रूल को यानी सब यूज कब किया गया, जब मैन गया था मून पर. सोचिए कितना एक्यूरेट कैलकुलेशन किया होगा. हु वॉज द फर्स्ट पर्सन टू लैंड ऑन द मून? इट वॉज नील आर्मस्ट्रॉन्ग, राइट? तो ये जब गए थे तो आप कह सकते हो इट वॉज, दिस वॉज यूज बाय नासा इंजन इन
1960 फॉर अपोलो मिशन, जो अपोलो गया था मून पर 1960 में, वो नासा ने भेजा था ना, तो उसमें इस स्लाइड रूल को यूज़ किया गया था। एंड वी ऑल नो फर्स्ट पर्सन ऑन मून वॉज नील आर्मस्ट्रांग, राइट। तो ये इतना एक्यूरेट था, दैट मींस एक रूम के हम लोग अब धीरे धीरे एक्यूरेसी की तरफ बढ़ रहे हैं, एक्यूरेट कैलकुलेशन की तरफ, राइट। अबेकस, देन सेकंड वन नेपियर बोन्स, एंड नाउ द थर्ड वन वॉज स्लाइड रूल। ओके चिल्ड्रन, सो वी हैव स्टडीड अबाउट फर्स्टली अबाउट द यूज, व्हाट हाउ यूजफुल कंप्यूटर इज, वी फाइंड इट एवरीवेयर, एंड व्हाट वर द डिफरेंट एराज और टेक्नोलॉजिकल एनहांसमेंट विच अकर्ड। नाउ फर्स्ट वॉज मैनुअल एरा इन विच एबेकस विच स्टिल वी यूज, राइट, और स्टडी। सेकेंड वॉज नेपियर बोन्स, एंड आफ्टर दैट केम मैकेनिकल एरा इन विच वी सॉ एंड रेड अबाउट द स्लाइड रूल, राइट चिल्ड्रन। सो आई स्टॉप हियर, एंड After this, we will be studying in the other lectures. So children, I leave you with your imaginative world along with your computers, right? So just imagine from abacus to bones to slide rule to your computer screen, how much enhanced technology has become. Thank you very much and have a great day.